तो गाइस वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। सो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कॉल आने पर आवाज़ नहीं आ रहा है। जी हाँ गाइस, अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम है कि जब आपके फ़ोन पर किसी का कॉल आता है तो आपको पता नहीं चलता है, आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आता है, यानी साउंड नहीं आता है। तो भाई आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। तो इसके लिए बहुत ही आसान तरीका आपको बताने वाला हूँ। बस आपको अपने फ़ोन में कुछ सेटिंग्स को करना है जिनकी मदद से आपकी जो प्रॉब्लम है 101% सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म। तो भाई देखिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रिंगटोन। यहाँ पर आप चेक करेंगे कि आपकी रिंगटोन वॉल्यूम डाउन है या फिर फुल है। तो यहाँ पर इस तरीके से अगर कम है तो फुल कर लीजिएगा। सबसे पहले सेटिंग तो आपको यही करनी है। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी सेटिंग। दूसरी सेटिंग आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा साउंड मोड, देख लीजिए। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा रिंगिंग, वाइब्रेट, साइलेंट मोड। तो यदि आपका साइलेंट मोड या फिर वाइब्रेट यहाँ पर सिलेक्ट है तो आपको यहाँ पर रिंगिंग सेलेक्ट करना है। यहाँ पर ये सेटिंग कर लेंगे और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मिलेगा वाइब्रेट ऑन रिंग। तो ये सेटिंग अगर आपकी ऑफ है तो इसको भी ऑन कर लीजिए। उसके बाद आपको नीचे में मिलेगा डो नॉट डिस्टर्ब। तो भाई यहाँ पर भी आपको देखना है कि अगर आपका डो नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको देखना है, देखिए डो नॉट डिस्टर्ब का जो मोड है इस तरीके से आपको ऑन दिखाई देगा। अगर ये ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होता है कि अगर आपका ये ऑन रहता है तो आपके पास किसी का भी कॉल आएगा तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपके पास किसी का कॉल आ रहा है। यानी आपको ना तो साउंड आएगा और ना ही आपके फ़ोन में कोई रिंगटोन बजेगी। तो इसको ऑफ कर लीजिएगा। उसके बाद आपको बैक आना है और बैक आने के बाद अब आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा रिंगटोन। रिंगटोन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा क्लासिक थीम। यहाँ पर आपको अपनी रिंगटोन को सिलेक्ट करना है, यानी कि जिस भी रिंगटोन में आपको वॉल्यूम ज़्यादा लगता है, जो भी रिंगटोन आपका ज़्यादा बजता है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद बैक आएंगे। अब बैक आने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जो है सेटिंग में आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा ऐप्स का फ्यूचर। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। ऐप्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फ़ोन एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलती है तो यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हम फ़ोन सर्च कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर फ़ोन सर्च किया, यहाँ पर आ चुका है फ़ोन। तो अब यहाँ पर आपको फ़ोन देखने को मिलेगा। फ़ोन पर आप क्लिक करेंगे। फ़ोन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको मिलेगा स्टोरेज यूजेज। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, क्लियर डाटा और नीचे में आपको मिलेगा क्लियर कैच। अब भाई आपको क्या करना है, इसका क्लियर डाटा कर देना है। तो देखिए भाई, अगर क्लियर डाटा करते हैं तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि आपके फ़ोन से कोई भी नंबर आपका डिलीट नहीं होगा, ठीक है। क्लियर डाटा पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर डिलीट पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसका क्लियर डाटा कर देंगे। तो भाई आपके फ़ोन पर जब भी किसी का कॉल आएगा तो 101% आपको साउंड सुनाई देगा, यानी कि आपके फ़ोन में रिंगटोन बजेगा। और आपको अपने फ़ोन को एक बार स्टार्ट या फिर रिबूट कर लेना है, या फिर आप ऑन ऑफ भी कर सकते हैं और उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा।